कभी धूप कभी बारिश, मौसम की यही मोड है। तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल द गार्डनिंग आर्किटेक्ट 3। तो मौसम के ये परिवर्तन से हमारे मिर्च प्लांट को मैंने साइड में रख दिया है कि इनमें ओवर वाटरिंग ना हो। हमारे एलोवेरा के प्लांट में तो ओवर वाटरिंग हो चुकी है, लेकिन अब धूप आ रही है तो धूप के कारण थोड़ी देर में ये पानी फास्ट बन के उड़ जाएगा। तो ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे